दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे आपको नए नए वीडियो मिलते रहें। दोस्तों ये है आज एक हावड़ा ज़रूरी खबर है, खड़गपुर तो सेक्शन मुझे लगा कि मैं का तुरंत हाल। आप लोग को यहाँ ये पर आप बताऊं देख सकते हैं कि कि किस जो तरीके से एनआरसी नागरिकता और संशोधन एबी कानून सीएबी यानी कि नागरिक को संशोधन लेकर विधेयक को उपद्रव हो लेके रहा है। यहाँ पर विरोध रेलवे को प्रदर्शन हो सीधा रहा सीधा है, निशाना बनाया वो गया है पूरे और तमाम बंगाल में ट्रेनें, और पूर्वोत्तर जिनमें राज्यों में हावड़ा बहुत चेन्नई जोरदार तरीके से कोरोमंडल चल रहा एक्सप्रेस, है, हावड़ा दीघा जिस कादरी वजह से कंडारी एक्सप्रेस ट्रेनों की सबसे साजिशा का ज़्यादा स्थिति खराब हो गई है। कई ट्रेनें जो हैं वो पटरी पे ही खड़ी हैं और कोलकाता के अधिकतर स्टेशनों पे यही स्थिति है, लोग घंटों जाम में फंसे हैं। तो मेरा ये निवेदन है कि जो उस तरफ जा रहे हों अभी अपने यात्रा को कैंसिल कर दें। हावड़ा खड़गपुर रेल प्रखंड में ट्रेनों का संचालन बहुत बाधित हुआ है। कोरोमंडल एक्सप्रेस, ताम्रलिप्त सहित कई ट्रेनें बंद कर दी गई हैं। ट्रेन अवरोध के कारण हावड़ा चेन्नई कोरोमंडल एक्सप्रेस, हावड़ा दीर्घा कांडारी एक्सप्रेस, शालीमार एलटीटी कुर्ला एक्सप्रेस, हैदराबाद हावड़ा दुरंतो एक्सप्रेस, शालीमार आद्रा रानी एक्सप्रेस, जबलपुर सांतरागाछी हमसफ़र एक्सप्रेस, ये सारी की सारी ट्रेनें बहुत बुरी तरह से इधर उधर फंसी हुई हैं। तो दोस्तों ये ज़रूरी था क्योंकि वहाँ पे बहुत हंगामा हो रहा है। तो आप अपने परिचितों का ख्याल रखें और उस तरफ जाने से बचें।